السلام علیکم خواتین و حضرات, شپیک ٹی وی کی طرف سے آپ کی میزبان شپیکی آپ کی خدمت میں حاضر ہے. اب ٹائم آ چکا ہے کہ آپ کو اپنی نئی فیملی ممبر سے ملواؤں میں, اور ہماری نئی فیملی ممبر ہے جی شپیکی. شپیکی سامنے دیکھو کیا ہو رہا ہے, یہاں آ رہی ہے کیمرے میں. امی نے پکائی ہے بریانی جی, امی نے پکائی ہے بریانی. السلام علیکم خواتین و حضرات, شپیک ٹی وی کی طرف سے آپ کا میزبان رہا جیسے ایک بار پھر سے آپ کی خدمت میں حاضر ہے. اور یہ آپ کو شپیکی نظر آ رہی ہے, آج ملواؤں گا میں اس سے, ذرا تھوڑا سا صبر. تو جس دن امی بریانی بناتی ہیں وہ اس دن آپ کے بھائی کی لگ جاتی ہے موج, کیونکہ مجھے صرف یہ انتظار ہوتا ہے کہ ابھی بریانی کس دن بنے گی کس دن بنے گی. بڑی جلدی بن جاتی ہے, مطلب 5-6 دن بعد ایک دفعہ بریانی لازمی بن جاتی ہے. اور امی کے ہاتھ کی بنی ہوئی بریانی, میں یقین کرو میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں کہ ایسی کوئی چومیشوری بریانی ہے نا. میں مطلب امی اکثر کامنٹس پڑھ رہی ہوتی ہیں, آپ نیچے کامنٹ میں کہہ سکتے ہو کہ پلیز ریسیپی کے ساتھ بتا دیں. شپیکی میرے پیچھے سے دیکھ رہی ہے, شپیکی یو سب کو ہائے بولو پہلے. ہیلو. اچھا اس کو ابھی لے کے آتے ہیں, کچھ باتیں کرنی ہیں آپ سے. یہ شپیکی کے کام دیکھ لیں آپ لوگ, جب میں یہاں پہ ویسے ایڈیٹنگ بھی کر رہا ہوں تو یہ ویسے میرا ایڈیٹنگ سیٹ اپ ہے. کسی دن اگر آپ لوگ بولیں گے تو میں اس کا آپ کو اپنا مطلب یہ ٹور کروا سکتا ہوں کہ کون سا پی سی ہے, میں ایڈیٹنگ بیٹھ کے کیا کرتا ہوں کیسے کرتا ہوں, یہ مجھے سمجھانا نہیں آئے گا. خیر یہ اس کے کام دیکھ لیں, یہ ایسے کرتی رہتی ہے بس. یہ یہاں پھنس کے بیٹھی ہوئی ہے اور اس کو بس مزہ آ رہا ہے کہ میں اس کو لگ رہا ہے میں پتہ نہیں کہاں پہ ہوں, کہ میں ایک جگہ پہ لٹک کے بیٹھی ہوں اور جو ہے نا وہ شدید مزے لے رہی ہے اس ٹائم. بس یہاں پہ ایسے بیٹھی رہے گی, تھوڑی دیر بعد خود ہی چلتی پھرتی ادھر سے نکل کے آ جائے گی. اب اپنی جانب نا یہ میرا ہاتھ پکڑ رہی ہے پوری جنگ عظیم کر کے. گڈی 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 گڈی. آج کی ویڈیو ویسے ہے شپیکی کے نام, ایک سیکنڈ, لیکن اس سے پہلے مجھے آپ سے کچھ بات, مطلب آپ کو کچھ بتانا ہے. تو جیسے کہ آپ سب لوگوں کو پتا ہے کہ باہر جو ہے وہ لاک ڈاؤن چل رہا ہے اور سارا ہر چیز بند پڑی ہوئی ہے, تو آپ کا بھائی کہیں نہیں جائے گا, کیونکہ ہم ایک تو لاک ڈاؤن کا خیال کریں گے, ساری گورنمنٹ کی جو باتیں ہیں ان کو ہم مانتے ہوئے گھر میں رہیں گے, اور گھر میں رہتے ہوئے ہمیں فیل ہو رہا ہے کہ صدیاں ہو چکی ہیں. خیر چل جا, تو میں ایک نئی سیریز شروع کرنے لگا ہوں, اسے سیریز کہیں یا کچھ بھی کہہ سکتے ہیں, کوارنٹین سیریز بائی RHS. اور اس میں ہوگا یہ کہ بڑی ایک رینڈم سی سیریز ہوگی, اور اس میں ہم اکثر گھر میں چیزیں بناتے ہیں جو بہت ہم لوگ مطلب بہت سمپلی جو ایسے چٹکیوں میں مطلب تھوڑی دیر میں بن جاتی ہیں اور ہر کوئی اس کو ایزیلی بنا سکتا ہے, تو میں وہ چیزیں بناؤں گا آپ کا میزبان ماسٹر شیف RHS. کوئی نہیں, ہمیں ساڑھ سوڑ بھی لانا میں چیزیں بیچی, تو وہ چیزیں میں بناؤں گا, ٹرائی کروں گا اور آپ کو اس کی پوری پوری ریسیپی بتاؤں گا کہ بھائی یہ چیز اس طرح بن سکتی ہے, یہ چیز اس طرح بن سکتی ہے. تو ایک کوارنٹین کوکنگ شو بائی RHS, سڑا مطلب ساڑ دینے والا کوکنگ شو. اور اس کے اندر ایک تو میں چیزیں بناؤں گا, دوسرا جو چیزیں امی مزے کی بناتی ہیں وہ تو پھر مین ایک چیز ہوگی نا میرے لیے, تو تھی ویکھ لینا تو انہوں گھر سے ٹرائی کر لیا کرنا, تو تمہیں مزہ آئے تو ٹھیک ہے, ورنہ بھائی میں ذمہ دار نہیں ہوں. تو امی والی چیزیں جو ہوں گی وہ میں ان کی پوری ریسیپی کے ساتھ, مطلب جس طرح امی وہ مزے کی چیزیں گھر میں بناتی ہیں وہ ساری میں آپ کو ریسیپی کے ساتھ بتاؤں گا کہ یہ چیز ایسے بن سکتی ہے, یہ چیز ایسے بن سکتی ہے. تو یہ ہماری آگے آنے والی ویڈیوز میں ہوگا, کیونکہ باہر تو میں جاؤں گا نہیں, نہ جا سکتا ہوں, تو جتنا دی بھی ویڈیو ہوئے بھائی نو برداشت کر لینا. یہ اس کا ہم نے ایک تو اس کا یہ لیا ہے, بڑا پیارا سا کیوٹو لگ رہی ہے, اور اس کے بعد ہم نے اس کا یہ لیٹر لیا جس میں یہ شٹ کر اور پی کرے گی. اس کے بعد یہ ہے اس کا فوڈ, اور یہ ہمیں اس کی کنگھی لی ہے تاکہ ہم اس کے بال کر سکیں گے. پھر اس کے بعد یہ اس کا اسکوپ ہے جس سے شٹ اٹھائیں گے, اس کے اندر ایک طرف اس کا فوڈ ہوگا ایک طرف اس کا پانی ہوگا. اور یہ ہے جی اس کی ویکسینیشن سلپ, یہ دیکھیں جی, پیٹ نیم شپیکی. اپنی نئی فیملی ممبر سے ملواؤں میں,
और हमारी नई फैमिली मेंबर है जी शपैकी। शपैकी सामने देखो क्या हो रहा है, यहाँ पर आ रही हो कैमरे में, देखो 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 देखो। मतलब इंस्टाग्राम पे तो मैं इसको लगाता रहता हूँ, लेकिन लास्ट व्लॉग में ही तो मैंने आप सबके कमेंट्स पढ़े कि भाई इस पे पूरी वीडियो बनती है। तो शपैकी जो है ये पर्शियन कैट है और ऑड आइज है। ऑड आई का मतलब होता है कि इसकी एक आंख जो है वो वाइट और ब्लू है और एक आंख ब्राउन है। और अभी मतलब जो एक वाइट वाली आंख है वो थोड़ी वाइटिश है, लेकिन जब ये 6-7 महीने के होते हैं तो इनकी आंखें कलर थोड़ा तेज करती हैं, तो वो ब्लू हो जाएगी। और जो ब्राउन वाली है वो हो सकता है ब्राउन रहे, हो सकता है ऑरेंज शेड के अंदर चली जाए। तो ऑड आई जो है ये थोड़ी एक यूनिक सी ब्रीड होती है कि इसकी एक आंख और कलर की, एक आंख और कलर की। और ये है लॉन्ग कोट, लॉन्ग कोट बोले तो इसके इतने बड़े बड़े बाल है। ये देखो ये देखो, वैसे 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 ये जहां जाए इसने वहां आना होता है। और अब ये टिक नहीं दी। हाँ कोपो अभी ये थोड़ी बड़ी हो चुकी है, लेकिन जब मैंने ये ली थी तब ये थी 45-50 डेज की। खैर जब मैं ये लेके आया था तो मतलब मेरी अम्मी को इन चीज़ों का बिल्कुल वो कहती हैं कि नहीं ऐसे कुछ घर में नहीं होनी चाहिए। तो मैं घर में तभी पता लगा जब मैं ले आया। अब्बू को पता था क्योंकि अब्बू में इन चीज़ों में मेरे साथ होते हैं, उनको ये चीज़ें पसंद है। देखो भाई अब बिल्ली बिल्ली के साथ ब्लॉग करना तो इतना आसान तो होता नहीं है। तो खैर जब मैं ये ले आया तब अम्मी को पता लगा कि भाई ऐसी कोई चीज़ घर में आ चुकी है। फिर आहिस्ता आहिस्ता इसको कबूल कर लिया, मतलब सबने तो किया हुआ था क्योंकि मुझे तो वैसे ही मतलब हाँ मुझे एक इंस्टाग्राम पे मैं इसकी लगाता रहता हूँ, तो इंस्टाग्राम पे मुझे एक आया था मैसेज कि क्या तुम्हें वाकई बिल्लियाँ पसंद हैं या तुमने वैसे ही रखी हुई है। पेट्स, जितने भी पेट्स और एनिमल हैं उनके मामले में इतना बड़ा क्रेजी इंसान हूँ कि मतलब ये चीज़ मैंने कभी चलो इधर बैठो, ये चीज़ कभी मैंने अपने ब्लॉग्स के अंदर ज़्यादा बताई नहीं, तो आपको पता कैसे होगा। खैर मैं इतना बड़ा क्रेज़ी इंसान हूँ इन चीज़ों के मामले में, मतलब जब मैं छोटा था, असल में अब्बू को भी इन चीज़ों का शौक़ है तो शायद ये वहाँ से ट्रांसफ़र हुआ है। जिस तरह भी जब मैं छोटा था, पुराना जो हमारे घर होता था उसके साथ एक डेरा होता था, वहाँ पे बकरे, गाय, कुत्ते, कबूतर, ये चीज़ें मतलब हर चीज़ होती थी। तो मैं अपने दिन का आधे से ज़्यादा टाइम तो उस डेरे के अंदर स्कूल के अलावा गुजारता था, क्योंकि मुझे मतलब इतना ज़्यादा क्रेज़ था ये जानवरों का और इन चीज़ों का शुरू से। तो उसके बाद फिर जब मैं 7th और 8th में था तब मैंने 350 कबूतरबाज नहीं था मतलब मैं कबूतर रखे थे मैंने, हर नायाब नस्ल के एक दो जोड़ों से स्टार्ट हुआ था काम। और उसके बाद वो इतने ज़्यादा बढ़ गए थे कि वो जो है वो हमें फिर उसके बाद पिंजरों वाला सीन नहीं रह गया था, वो घर में हर टाइम बैठे होते थे। हमारे घर के हर कमरे के हर रोशनदान में घोंसला होता था जिसमें वो अंडे देते थे। उसके अलावा मैंने रखी बड़ी आला किस्म की फिशेस, प्रॉपर एक्वेरियम सेटअप होता था मेरे पास, बड़े आला आला किस्म के मैं कछुए ढूंढ के लाया था छोटे छोटे। उसके अलावा तोते मैंने बहुत रखे, उसके अलावा मतलब मैंने इस तरह की चीज़ें बहुत रखी हैं, मेरा ये क्रेज़ था। लेकिन जो मुझे सबसे ज़्यादा शौक है, जिसे कह सकते हैं कि भाई बंदा पागल होता है जिसके लिए, मुझे डॉग्स का बहुत शौक है। मुझे जर्मन शेपर्ड्स, हस्की और गोल्डन रिट्रीवर, इनका मतलब क्रेज़ है। लेकिन वो उसको तो अम्मी अभी एक्सेप्ट करती नहीं है, तो वो मैं अभी थोड़ा टाइम के बाद। और मुझे घोड़े का बहुत क्रेज़ है, तो मतलब मेरा एक जो जिसे आप कहते हैं ना कि एक ड्रीम क्या होता है बंदे का, तो एक ड्रीम्स में से एक छोटा सा ड्रीम है कि अपना एक इस तरह का फॉर्म होना चाहिए जिसके अंदर हर बड़ी आला आला किस्म के मतलब पेट्स मौजूद हों, बंदा जाके वहाँ बैठे, उनको देखे, उनकी देखभाल करे। ये मैं करूँगा अभी इंशाल्लाह, जिसमें घोड़े, कुत्ते, बिल्लियाँ और मतलब इस तरह की बहुत ज़्यादा चीज़ें उसके अंदर होंगी। ये इसके काम है, जहाँ पे सब बैठते हैं सोफ़ों पे आके, वहाँ इसने बैठ के हमारे साथ टीवी देखना होता है। क्या चाहती है तू? अच्छा इसकी जो चीज़ें मैंने रखी हुई हैं, ये है इसका लिटर बॉक्स। लिटर बॉक्स बोले तो हगन मूतन का सामान। ओह सॉरी यार, हगन मूतन मतलब दो नंबर हगन और एक नंबर मूतन। मैं बेसिकली गंदा हूँ तो मैं इस तरह की बातें मेरी चलती हैं, तो खैर। और ये इसका टॉय है, इसके अंदर ये डिफरेंट ये बॉल्स हैं इस तरह,
और इसको इसको लगता है कि ये बॉल इसको तंग कर रही है, तो ये उसको पकड़ने में पागल हो जाती है। उसके बाद इस तरफ इसका फूड पड़ा हुआ है, इसमें एक तरफ ये इसका खाना है और एक तरफ इसका पानी है, तो इसमें मैं हर टाइम इसके सामने रखता हूँ। इसको जो मैं फूड दे रहा हूँ वो सबसे पहला पैकेट मैंने इसका लिया था किटन का रिफ्लेक्स का, और ये मतलब अगर आपने बिल्ली बिल्ली रखनी है तो देख लें, या अगर कोई आप लोगों में से किसी ने रखी हुई है तो आप मुझे रिकमेंड भी कर सकते हैं कि भाई तुम रिफ्लेक्स क्यों दे रहे हो, मुझे कोई सॉलिड रीज़न देना, क्योंकि मुझे एक बंदे ने कहा था रिफ्लेक्स क्यों दे रहे हो, मैं बोला क्या रीज़न है, नहीं वैसे ही एक कंपनी और अच्छी, मैं कहा नहीं भाई कोई, जिस तरह मियो का तो मुझे पता है कि मियो नहीं देना, उसके उसके अंदर उसकी सॉलिड रीज़न है कि वो नहीं देना चाहिए, ठीक है, किटन्स को या कैट्स को। तो ये पहला पैकेट रिफ्लेक्स का मेरा ये था, अभी भी चल रहा है ये। खैर पिछले दिनों मैं काम से किसी ज़रूरी काम से लाहौर गया था, एम ही नहीं गया था लॉकडाउन में, तो फिर मैं इसका ये दूसरा पैकेट एक ले आया था, और ये मतलब जिस तरह इसकी ये पैकिंग वैकिंग शेकिंग टैकिंग टाइप चीज़ें, तो ये इसको मैं दे रहा हूँ। एक इसकी ये बॉल है, इसके अंदर से आवाज़ आती है, और कैट्स को जहाँ भी कोई हिलती जुलती चीज़ नज़र आई या इनको आवाज़ आए ये उसके पीछे पागल हो जाती हैं। शपैकी शपैकी गो शपैकी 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 आओ फुटबॉल खेले। बाय द वे इसकी इसकी जो एज है, ये जब मैंने ली थी तब थी ये 45-50 डेज की, लेकिन अब इसको मेरे पास कोई 18-20 दिन हो चुके हैं, तो इसे हम कह सकते हैं कि 45-50 डेज में 18-20 दिन और डाल दो यार, अभी क्या इधर कैलकुलेटर मारूं। अभी हम करेंगे शपैकी को गुदी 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 गुदी, शपैकी को गुदी हो रही है, शपैकी को गुदी गुदी हो रही है, शपैकी को गुदी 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 गुदी। अच्छा जब तक ये घर में नहीं थी, या जब तक आपके भी पास अगर पेट्स हैं, शपैकी शपैकी शपैकी, तो आपके भी अगर घर में पेट्स हैं तो आपको पता होगा कि उनके आने से पहले तो उनका पता नहीं होता, क्योंकि वो जब तक कोई चीज़ होगी नहीं तो उसकी कदर कैसे होगी, लेकिन जब से ये आई है अभी इसको कोई 18-20 दिन हमारे पास हुए हैं, और अब भी इसके बगैर हम ज़िंदगी तसव्वुर का मतलब इनकी एक बच्चे एक बच्चे से ज़्यादा रौनक है, कि इसने जहाँ बैठना है वहाँ साथ आके ये बैठती है, ए ए ए। अच्छा चलो फैमिली मेंबर वाली इनकी रौनक होती है कि एक हाँ ये मेंबर है, इसके बगैर अब सोचा नहीं जा सकता, कि इसके बगैर मैं सोचा एक दिन बैठ के कि ये ना होती तो हम क्या कर रहे होते। और फिर रात को इसका हगन मुतन भी घर से बाहर में ही फेंकता हूँ। खैर ये इसका स्कूप है, ये सारा लिटर है, जो भी इसके अंदर ये सामान अपना फेंकती है वो सारा उसके अंदर, बिल्लियों की आदत होती है कि वो छुपा देती हैं, तो ये इसके नीचे जो है आपको सुराग मिलेंगे इसके। खैर इसको फिर इस तरह स्कूप से उठाना है, ये ज़रा आपको मैं क्लोज़अप दिखा देता हूँ अगर आप चाहते हैं इसको देखना। जब मैं यहाँ बैठ के अपनी वीडियोज़ एडिट कर रहा होता हूँ तो ये मेरे पास इसी तरह बैठी रहती है, या यहाँ बैठी रहती है, ये कर्सर से खेलती है, ये कर्सर इसको लगता है पता नहीं क्या चीज़ है, ये कर्सर पे हमला। और या फिर दूसरा शौक इसका ये है कि ये इस तरह मेरे साथ दराज में बैठ जाती है शपैकी, और मेरे हाथ को बस इसको हाथ पकड़ा देता हूँ, उसके बाद ये इसके साथ खेलती रहती है। खैर आज ये वीडियो यहाँ पे ख़त्म करते हैं, और इफ़ यू एंजॉयड दिस वीडियो गिव मी अ थम्स अप, मतलब मैनू लाइक ठोको, तो उसके अलावा अगर आप नए आए हैं तो आप सब्सक्राइब भी करें, और अगर आप पुराने हैं नए हैं इंस्टाग्राम पे नहीं हैं तो ये अपना इंस्टाग्राम है, पहुँचो भाई आओ इंस्टाग्राम पे, हम आपका इंतज़ार कर रहे हैं। अल्लाह हाफिज़ ख़वातीन हज़रात, फिर मिलते हैं, फिर क्या कल या परसों दोबारा मिलते हैं, टाटा। चले दूसरे कमरे में।